रहा है वो स्टेट बर्ड ऑफ यूपी सारस क्रेन है। काफ़ी कॉमनली पाया जाता है यूपी में। अभी हम पीलीभीत टाइगर रिजर्व के एक कोने पे है, ड्राइव कर रहे हैं खेतों के बीच से। ये जो है ऑलवेज पेयर में पाए जाते हैं। ये सबसे टॉलेस्ट फ्लाइंग बर्ड्स हैं।